तो आज हम लोग माइक के बारे में सीखने वाले हैं और देखने वाले हैं जो भी माइक अपन यूज़ करते हैं कंप्यूटर लैपटॉप पे वायरलेस वायर हेडफोन्स माइक वगैरह जो भी यूज़ करते हैं उसको जब भी कनेक्ट करते हैं तो एक बजिंग साउंड आता है बज ऐसा करके कंटिन्यू बजते रहता है। तो अगर आपके पास ऑडियो ड्राइवर नहीं है तो ये दिक्कत होता है और अगर है तो भी बैकग्राउंड पे बहुत धीमी सी साउंड आते रहती है। तो उसको फिक्स करना आज अपन देखेंगे कैसे होता है। और ड्राइवर इशू भी इसमें बहुत ज़्यादा होते हैं। तो देखते हैं अभी। पहले मैं आपको वो साउंड सुना देता हूँ। ये तो एकदम प्रॉपर साउंड है कि वो कैसे होता है। ओके, लेट मी चेंज माय वॉइस सेटिंग। इसको डिलीट ही कर लेते हैं पूरा, ठीक है, फिल्टर्स को डिलीट कर लेते हैं। देखो अब जो साउंड आ रहा है इसको भी डिलीट कर देते हैं। अब तुम लोग को डिफरेंस दिख रहा होगा साउंड में जो अभी चल रहा है साउंड। और एक चीज़ दिखाता हूँ तुम लोग को। पहले के मुकाबले अभी साउंड थोड़ा ख़राब आ रहा होगा ना। अगर अपन साउंड ड्राइवर खोले उसमें भी नॉइज़ कैंसलेशन अपना ऑन है स्मार्ट ऑडियो। आपका रियल टेक का रहेगा यहाँ पे ड्राइवर। मेरे में रियल टेक काम नहीं कर रहा था तो ये वाला यूज़ कर रहा हूँ मैं। ये देखो अब ये प्रॉपर साउंड इस तरीके से रहता है शुरुआत में। अब इसको सॉल्व कैसे करना है मैं बता रहा हूँ, ठीक है। चलो सबसे पहले यहाँ पे आते हैं अपन स्पीकर पे साउंड पे जाते हैं। तो माइक पे जाते हैं। यहाँ पे आवाज़ भी बहुत कम हो गया होगा मेरा। ये ये अगर फुल करोगे तो आवाज़ आपको बढ़िया सुनाई देगा। बूस्ट हो जाता है माइक इससे। पर अगेन जो बजिंग साउंड है वो भी बहुत तेज़ हो जाता है। जैसे कि मैं देखो अभी साउंड तो बढ़ा दिया है पर अब मैं यहाँ पे ये देख रहे हो ये जो मेरा माइक जो चल रहा है वो जा रहा है। अब मैं चुप होता हूँ एकदम। तुमने नोटिस किया ये -35 तक के ऑलरेडी चल रहा है। और इससे कान खराब भी हो जाएगा भाई आप लोग का। अब मैं इसको कम करता हूँ धीरे से। देखो इसको करता हूँ मैं 30 पे। ठीक है 30 पे हो गया। -45 से ऊपर अभी भी चल रहा है मतलब अभी भी आपका कान खराब हो जाएगा। अब मैं इसमें ऐड करता हूँ नॉइज़ कैंसलेशन। अभी भी 55 चल रहा है। अब इसको पूरा हटाने के लिए और ये जो वॉल्यूम डाउन हुआ है इसको बूस्ट करने के लिए जो सेटिंग्स है वो मैं बताता हूँ। पहले तो यहाँ से जितना हो सकता है अपन इसको लेवल को 20 या 30 के बीच में रखेंगे अकॉर्डिंग टू योर सिस्टम नीड्स। और कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। वॉल्यूम अपन 100 पूरा कर देते हैं। और यहाँ पे देखो कभी कभी ना ये जो सॉफ्टवेयर है माइक्रोसॉफ्ट का दिखाता है तो उसको चेंज करके माइक्रोसॉफ्ट वाले पे ना नॉइस कैंसिलेशन अपन को नहीं मिलता है। तो अपन को ड्राइवर को चेंज करके इस पर ऑडियो ड्राइवर डालना पड़ता है अपने मदरबोर्ड के हिसाब से। ये नहीं रियल टेक का ही डालना है आपको। मेरे इस सिस्टम में रियल टेक का काम नहीं किया, पता नहीं क्यों काम नहीं किया। तो मैंने दूसरा वाला डाल के रखा है जो उस जिसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे आया, मैंने नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन रखा है अभी। आवाज़ अभी भी कम आ रही होगी, ठीक है। अब इसको और इन्हेंस कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे आके अपन फ़िल्टर सेट करते हैं। तो पहला फ़िल्टर अपन देखते हैं इस पे नॉइज़ का ही देखते हैं, ठीक है। नहीं नॉइज़ का कंप्रेस में आएगा अपना शायद नॉइज़। नहीं ये वॉल्यूम बढ़ाने का है, ठीक है। चलो इसको भी देखेंगे, कंप्रेस भी देखेंगे। नॉइज़ ग्रेट। हाँ ये देखो ये जो सेटिंग है इसको ऑन करने पे क्या होता है, जैसे ये है। अभी भी अगर आप देखोगे यहाँ पे मैं चुप होता हूँ एकदम। बाय डिफ़ॉल्ट ये इतने पे रहता है। दिख रहा है। इसको मैनुअली आप धीरे धीरे कम कर सकते हो। देखो पूरा बंद हो गया। थोड़ा थोड़ा अभी भी जा रहा है ना।
ऐसे करके अपन मैनुअली इसको सेट कर सकते हैं। अब देखो पूरा बंद हो गया होगा। ओके, वॉइस अच्छी आ रही है। ये अपना सॉफ्टवेयर लेवल पे काम करता है, लो क्वालिटी पे। अगर अपन सीपीयू पे मारते हैं इसको, तो अब ये प्रॉपर काम कर रहा है एकदम। साउंड आप सुन सकते हो, एकदम परफेक्ट हो गया होगा साउंड। अब अपन इस पे ऐड करते हैं, अभी भी साउंड कम आ रहा होगा, तो अपन कंप्रेस ऐड करते हैं और इसको +8 करते हैं। ओके, अब देखो साउंड में डिफरेंस। अभी साउंड और बेहतरीन हो गया होगा। यही कुछ सेटिंग्स है ड्राइवर्स की और अपने ओबीएस स्टूडियो की, जिसके चक्कर में माइक का क्वालिटी बढ़ जाता है और जो बजिंग साउंड है वो हट जाता है। ठीक है फिर, थैंक यू।